لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صل عليه صلاة سلاما عليك يا سيدي يا رسول الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتهم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم مصطفی جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ اچھا یہ بڑا پیارا کلام ہے، بڑا پیارا سلام ہے، اس کا ایک ایک جملہ قابل غور ہے۔ اب توجہ رکھیے اور کوشش کریں کہ سمجھ میں آئے۔ مصطفی جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز سعادت پہ لاکھوں سلام، جس گھڑی آمنہ کا لال دنیا پہ آیا، اس گھڑی اس لمحے پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ اللہ اللہ وہ بچپنے کی پھبن، اللہ اللہ وہ بچپنے کی پھبن، اس خدا بھاتی صورت پہ لاکھوں سلام، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام، دور و نزدیک سے سننے والے وہ کان، دور و نزدیک سے سننے والے وہ کان، کان لعل کرامت پہ لاکھوں سلام، سایہ مصطفی مایہ اصطفی، سایہ مصطفی مایہ اصطفی، عز و ناز خلافت پہ لاکھوں سلام، یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل ثانی اس نین ہجرت پہ لاکھوں سلام، یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل ثانی اس نین ہجرت پہ لاکھوں سلام، وہ عمر جس کے آداب پہ شیدہ سقر، وہ عمر جس کے آداب پہ شیدہ سکر، اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام، ترجمان نبی ہم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام، زاہد مسجد احمدی پر درود، دولت جیش اسرت پہ لاکھوں سلام، یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا، یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا، حلہ پوش شہادت پہ لاکھوں سلام۔ کسی کی زبان اب تو کم از کم خاموش نہیں رہنی چاہیے، پیار سے بولیے نا سبحان اللہ۔ نہیں یار آپ لوگ یقین مانیں، آپ آج ساتھ پتہ نہیں کیوں نہیں دے رہے ہیں یار، آپ گج کے بولے نا یار سبحان اللہ، پھر بولے سبحان اللہ۔ اللہ نے آپ کو جوانی دی ہے، سینے کا زور لگائیں، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ۔ جو سیٹھ بن کر آیا میرا کلام اس کے لیے نہیں ہے جی، میری بات، میرا کلام، میری خطابت اس کے لیے نہیں ہے جو سیٹھ بن کر آیا، جو حضور کا غلام بن کر آیا، یہ ساری باتیں اسی کے لیے ہیں۔ تو سیٹھ بن کر ہم نے سننا بھی نہیں ہے، حضور کا ذکر تو بندہ غلام بن کر ہی سنتا ہے نا جی۔ اللہ اکبر۔ زاہد مسجد احمدی پر درود، دولت جیش اسرت پہ لاکھوں سلام، یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا، حلہ پوش شہادت پہ لاکھوں سلام، شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن، شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن،
परतवे दस्त कुदरत पे लाखों सलाम। मुर्तजा शेर हक अशाउल अशाइन, मुर्तजा शेर हक अशाउल अशाइन, साकिये शीरो शरबत पे लाखों सलाम। मुस्तफा जान रहमत पे लाखों सलाम। शमे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। अल्लाह के आखिरी नबी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, जिसने मुझ पर 10 मरतबा सुबह और 10 मरतबा शाम दुरूद पाक भेजा। अच्छा, ये हमारा एक तरीक़ाकार है दावत इस्लामी वालों का कि बयान शुरू करने से कबल वो दुरूद पाक की फजीलत बयान करते हैं, इसलिए कि हमारे शेख तरीकत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रज़वी ज़ियाई दामत बरकातुल आलिया का एक तरीक़ाकार है कि बयान शुरू करने से कबल आप दुरूद पाक की फजीलत बयान करते हैं, तो मैं अपने पीर की अदा को अदा करने के लिए बयान करता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसने मुझ पर 10 मरतबा सुबह और 10 मरतबा शाम दुरूद पाक भेजा, उसे क़यामत के दिन मेरी शफ़ात मिलेगी। अल्लाह अकबर, कितनी प्यारी बात है और कितने मज़े की बात है। मेरे आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, पेश हक मुजदा शफ़ात का सुनाते जाएंगे, पेश हक मुजदा शफ़ात का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। और वुसअतें दी हैं खुदा ने दामन महबूब को, वुसअतें दी हैं खुदा ने दामन महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। अल्लाह अकबर। इसलिए अपना मामूल और अपना वतीरा बनाएं अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद व सलाम भेजने का। बावाज़े बुलंद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सल्ले अलैहि सलातन सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। बड़ी ही मोहब्बतों के साथ आपने इस महफिल को सजाया। अल्लाह ताला क़िबला अल्लामा कासिम नक्शबंदी साहेब, इनको दराजी उम्र बिलखैर अल्लाह ताला अता फरमाए, ढेरों ढेर खुशियाँ नसीब फरमाए, मुझे हुक्म इरशाद फरमाया, तो आज मैं आपके सामने हाजिर हूँ। अल्लाह ताला इनको बरकतें अता फरमाए, आपके इमाम साहब को बरकतें अता फरमाए। क़िबला अल्लामा बिलाल अकबर मदनी साहिब तशरीफ़ लाए, अल्लामा अबरार मदनी साहब तशरीफ़ लाए, अल्लाह ताला इन सब को बरकतें अता फरमाए। उलमा हैं, इनके चेहरे को देखने पर भी अल्लाह ताला हमें नेकियां अता फरमाता है। अल्लाह आप सब का भी, आप बुज़ुर्गों का, जवानों का, बच्चों का आना भी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। घरों में बैठी अगर हमारी बहनों तक, माओ बहनों तक आवाज़ पहुंचती है, अल्लाह ताला उन सब पर भी रहमत की नज़र फरमाए। अल्लाह ताला बड़ा रहीम व करीम है। अच्छा, इस बात पर सुभान अल्लाह बनती है, कम से कम ऐसे नहीं बनती जैसे आप लोगों ने कहा है। नहीं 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 नहीं, जरा मर्दाली गल ना रला हो ना, सुभान अल्लाह मर्दाली गल आखो ना, जवानाली गल आखो। अल्लाह में चस नहीं आए ना, दो में चा के वाला आखो सुभान अल्लाह। अब लफ्जों पर गौर तो करें ना जी, मेरा रब बड़ा रहीम व करीम है, मेरा रब इतना रहीम व करीम है कि वो अपने बंदों को बख्शना चाहता है। रब की मंशा, रब की मर्जी ये है मेरे महबूब की उम्मत बख्शी जाए। और बंदा बड़ा मुजरिम हो ना, बहुत बड़ा मुजरिम, गुनाहगार सियाकार बद किरदार हो, वो पलटता है ना जब मालिक की तरफ, तो मालिक उसके 100 साल को नहीं देखता, 100 साल को नहीं देखता, उसके
90 साल हैं, 80 साल हैं, 70 साल हैं, 50 साल हैं, 30 साल जो उसने गुनाहों में गुजारे, मालिक उसकी तरफ नहीं देखता। सच्चे दिल से जो वो लौट कर आता है, आंसू बहा लेता है, अल्लाह सारी जिंदगी की खताओं को मुआफ़ फरमा देता है। आय हाय हाय, अदल करें ते थर थर कम्मण, अदल करें ते थर थर कम्मण, उचियां शाना वाले फजल करें ता बख्शे जावण, मैं वर्गे मुकाले। फजल फरमाया रब ने तो बख्शे जाएंगे। मेरे मौला अली रदी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि अल्लाह को इतना बख्शना अपने महबूब की उम्मत को पसंद है, अगर तुम्हें बख्शना ना चाहता ना तो अल्लाह कभी तुम्हें सूरह इखलास और कभी तुम्हें रमज़ान ना देता। मालिक ने रमज़ान भी दिया इसलिए कि तुम्हें बख्श दिया जाए, सूरह इखलास दी ही इसलिए कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे। इस बख्शिश के लिए अल्लाह ने, और मेरा मालिक, मैंने अभी कहा ना मालिक बड़ा करीम है, और वो रब जो है ना बख्शिश पर जब बख्श देता है ना बंदे को, तो फिर अल्लाह उसे अपना महबूब बना लेता है। मैं आगे आपको अर्ज करूंगा ये एक एक बात जो मेरी तमीद है, मैं इस पर आपको थोड़ा आगे चलकर बात भी करूंगा। एक तो अल्लाह बख्श देता है सारी जिंदगी की खताओं को, खताओं को बख्श देता है, महबूब बना लेता है, और जन्नत अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे को अता फरमा देता है। जाना है दुनिया से तो जाना ही जाना है, जब जाना है तो फिर जन्नत में तो बंदा जाए ना जी। जब जाना ही दुनिया से है तो कम से कम जन्नत में तो बंदा जाए ना, फिर जहन्नम में क्या करना है? क्यों वो आमाल किए जाए कि जो जहन्नम में जाने वाले हैं? जो हमारी मंजिल है, जो हमारा मकसूद असली है, जो हमारी मुराद है, जहां पर पहुंचना है, वो जन्नत है, जन्नत है वो। आय हाय, जन्नत कितनी प्यारी है और कितनी बड़ी है और कितनी शान है जन्नत की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत को जो तैयार किया गया ना, इसकी एक ईंट सोने की रखी गई। नहीं नहीं, सुभान अल्लाह, आप ना कहिएगा, खैर है, कोई मसला नहीं। मैं अगली बार यहां आके तो सब आखसा यार तुम हूं सुभान अल्लाह आख दो, समझे तो सही ना, कितने सुभान अल्लाह आखनी है तो कितने नहीं आखनी। खुद ही कह दे मुझे क्यों किस्ते डलवा रहे हैं, ये किस्त ले ले तो सुभान अल्लाह कह दे, ये किस्त ले ले तो अगली किस्त उधार कर ले, प्यार से बोले ना यार सुभान अल्लाह। जन्नत में एक ईंट मेरे हुजूर फरमाते हैं सोने की है, एक ईंट चांदी की है, उसका गारा मुश्क से अल्लाह ने बनाया है। फरमाया इतनी प्यारी है जन्नत, इतनी प्यारी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं किसके लिए सजाया गया जन्नत को। मेरे हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाता है आदतुल इबादिस सालेहीन, अल्लाह फरमाता है मैंने जन्नत अपने नेक बंदों के लिए सजाई है। यार प्यार से बोलो यार सुभान अल्लाह। कहा कि आदतुल इबादिस सालेहीन, कहा मैंने जन्नत को अपने नेक बंदों के लिए तैयार किया है। फरमाया मा ला आइनुन रात वला उज़ुनुन समियत वला खतर अला कल्बि बशर, कहा वो जन्नत ऐसी है कि जिसको किसी आंख ने देखा नहीं है, जिसको किसी आंख ने देखा नहीं, किसी कान ने सुना नहीं। कहा कोई आंख देखे तो दूर की बात है, कोई कान सुने तो दूर की बात है, किसी के दिल से कभी जन्नत का गुमान भी नहीं गुजरा। इतनी प्यारी जन्नत है, इतनी प्यारी जन्नत है। उस जन्नत में मुझे एक जोक आ रहा है, जोक की एक बात है बड़े मजे की। जन्नत में एक बहुत बड़ा महल होगा, इंशाल्लाह हमारे लिए होगा, 100 साल
मुसाफत है उसकी लंबाई, 100 साल चलते रहे ना, इतना लंबा है, 500 साल की मुसाफत तक उसकी चौड़ाई है। इतना बड़ा आलीशान महल होगा, दो होंगे, एक होगा जहां पर सारी जन्नत की औरतें जमा होकर सैयदाए कायनात के जलवे देखेंगी। अहले बैत के दीवानों यहां पर दिल खोल के सुभान अल्लाह बोलो, नहीं नहीं अभी भी कंजूसी कर गयो, दिल खोल के बोलो यार सुभान अल्लाह। कहा ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा एक और महल होगा जहां पर सारे जन्नती अपने आका के जलवे देखेंगे। आए हाय किस आका के जलवे देखेंगे, जब पीर मेर अली शाह साहब ने देखा फरमाया मुख चंद बदल शाशानी ये, मुख चंद बदल शाशानी ये, मथे चमक दिला तेनो रानी ये, मथे चमक दिला तेनो रानी ये, गले जुल्फ ते हक मस्तानी ए मखमूर यकीन, हिन मद बरिया सुबहानल्ला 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 सुबहानल्ला। इस सू नहीं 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 कंजूसी कर गए यार, अरे सरकार के जलवे नहीं देखने, सरकार के नाम पर हमारी जाने कुर्बान। तुसी इतने सुभान अल्लाह नहीं कह ऐसा करे, असी के फलस्तीन जिल के जनाब आजाद कर फलस्तीन में जाना है और कुछ करना है हमने वहां पर जाकर, हमने कौन था बैतुल मुकद्दस में जाकर करना है, ऐसे ऐसा गुल बोलन नहीं हो रहा। ओ हिम्मत पैदा करो यार, हिम्मत पैदा करो अपने अंदर, जज्बा पैदा करो अपने अंदर। सारी जिंदगी खादम साहब जज्बा दिलाते रहे और मरने बेचारे मर गए, दुनिया तो चले गए लेकिन साढ़े जज्बे हो जाए ठंडे ने ठंडे ही रह गए। गज की आखो सुभान अल्लाह, नहीं नहीं हूं भी नहीं आखा ने चस नहीं आ यार, प्यार रल बोलो यार, या रसूल अल्लाह। इस सूरत नो मैं जाला खाजा आखा के जाने जाना, खाजाना का के जाने जाना, का सच आखा तेरब दी में शाना, का जिस शान तो शाना सब बढ़िया सुबहान ला सुबहान ला सुबहान ला सुबहान। सुभान अल्लाह, माशा। अच्छा सारे लोग जन्नत में हुजूर के जलवे देखेंगे ना, वहां पर अल्लाह ताला हुरईन से फरमाएगा कि ऐ हुरईन सामने आ जा, जन्नती औरतों के सामने आ, जन्नती मर्दों के सामने आ, ये वो मर्द हैं कि जिन्होंने मेरे लिए अपने कानों को हराम से बचाया। ऐ हुरईन ये वो हैं कि जिन्होंने मेरे लिए गाना नहीं सुना, म्यूजिक नहीं सुना, हराम से बचे, ऐसा कर इनके सामने आ जा। वहां पर एक दरख्त होगा जन्नत में जिसके साथ कई हजार टहनियां होंगी, हर टहनी के साथ साज होगा, अल्लाह के अर्श के नीचे से हवा चलेगी, वो दरख्त झूमेगा,
درخت جھومے گا، ساز پیدا ہوگا، اللہ فرمائے گا یہ میرے وہ بندے ہیں کہ جنہوں نے میرے لیے گانا نہیں سنا، حرام نہیں سنا، آج ان کو میری حمد کا نغمہ سنا. اے تمہیں مبارک ہو کہ جو حرام سے بچتے ہیں، اپنے کانوں کو حرام سے بچاتے ہیں، اللہ جنت میں حور عین سے اپنی حمد کے نغمے سنوائے گا. اتنی پیاری آواز ہوگی نا اس کی، لوگ مدہوش ہو جائیں گے. کافی دیر تک لوگ وجد میں رہیں گے. اچھا جب وجد تھمے گا نا، اللہ فرمائے گا میرے بندو، او میرے مطیع و فرما بردار بندو، بتاؤ اتنی پیاری آواز تم نے پہلے کبھی سنی ہے؟ اتنی پیاری آواز پہلے کبھی سنی ہے؟ لوگ کہیں گے مالک تیری عزت کی قسم ہے، اس سے پہلے آواز ہم نے اتنی پیاری کسی کی نہ سنی ہے. اللہ فرمائے گا میرے بندو، میرے پاس اس سے بھی زیادہ سونی آواز ہے. یار پیار سے بولو نا سبحان اللہ. کہا اس سے بھی زیادہ پیاری آواز ہے. اللہ کس کی ہے؟ اللہ فرمائے گا داؤد علیہ السلام سے، اے داؤد کھڑے ہو جاؤ، نور کے منبر پر کھڑے ہو جاؤ اور زبور کی 10 سورتیں تلاوت کرو. اللہ اکبر، حضرت داؤد علیہ السلام کھڑے ہوں گے، زبور کی 10 سورتیں تلاوت کریں گے، اتنی پیاری آواز. فرمایا کہ حور عین کی آواز سے 70 یا 70 ہزار گنا بڑھ کر حضرت داؤد کی آواز ہوگی. اللہ اکبر. اتنی پیاری آواز سن کر جنت کے مرد بھی جنت کی عورتوں میں بھی وجد آ جائے گا. نہیں یار آپ نے وجد نہیں لیا، یار آپ نے نہیں، یار نہیں لیا وجد آپ نے. ارے وجد میں یہاں پر آؤ گے تو کل جنت میں بھی وجد میں آؤ گے نا، آؤ گے وجد میں انشاءاللہ. سنیے ذرا دل تھام کے سنیے، اللہ فرمائے گا او میرے بندو اتنی پیاری آواز تم نے پہلے کبھی سنی ہے؟ حور عین کی آواز کے برابر کسی کی آواز نہیں. یہ دنیا کے ساز، دنیا کی سرے، دنیا کی آواز ہیچ ہو جائے گی، پست ہو جائے گی، حور عین کی آواز بلند ہو جائے گی. حور عین کی آواز سے 70 یا 70 ہزار گنا بڑھ کر میرے حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز ہوگی. اللہ فرمائے گا اتنی پیاری آواز پہلے کبھی سنی ہے؟ اللہ تیری عزت کی قسم ہے اتنی پیاری آواز ہم نے پہلے کبھی نہیں سنی. اللہ فرمائے گا میرے بندو، میرے پاس اس سے بھی زیادہ سونی آواز ہے. اس سے بھی زیادہ سونی آواز ہے. اللہ کس کی آواز ہے؟ اللہ فرمائے گا او سونے محمد تو کھڑا ہو جا. نہیں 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 نہیں، مزہ نہیں آیا یار. اے ذوق لو یار، ذوق لو، پیار سے بولو سبحان اللہ. اللہ اکبر. اے میرے سونے محمد، آپ کھڑے ہو جائیں نور کے منبر پر، کھڑے ہو کر انہیں سورہ یاسین اور سورہ طہٰ کی تلاوت سناؤ. اے قدر نبی دا، اے کی جان دنیا دار کمینے، قدر نبی دا جانن والے ساؤگے بچ مدینے. اے قدر پانی دا، اے مچھلی جانے جا جانے مرغا بھی، قدر نبی دا میرا اللہ جانے. اے قدر نبی دا میرا اللہ جانے، جان اصحابی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ فرمائے گا
और मेरे बंदों, इतनी प्यारी आवाज तुमने पहले कभी सुनी है? दाऊद की आवाज ऐसी, अल्लाह तेरी इज्जत की कसम है, इतनी प्यारी आवाज हमने पहले कभी ना सुनी है। अल्लाह फरमाएगा मेरे पास इससे भी ज्यादा प्यारी आवाज है। अल्लाह फरमाएगा ओ सोने मोहम्मद आप खड़े हो जाए, आप खड़े हो जाए, इन्हें सूरह यासीन की तिलावत सुनाए और इन्हें सूरह ताहा की तिलावत सुनाए। यारो कितने मजे की बात है, आज सुनकर लुत्फ अंदाज हो रहे हो, कल जन्नत में देखकर मजे लूटोगे। आज यहां पर लुत्फ अंदोज हो रहे, कल इंशाल्लाह जन्नत में भी यूं ही महफिल सजेगी। अब प्यार नाल बोलो ना इंशाल्लाह। अल्लाह अकबर। अच्छा जैसे ही मेरे हुजूर तिलावत करेंगे ना, अच्छा मजा कितना है, लुत्फ कितना है। अल्लाह के नबी खुद तिलावत फरमाएंगे, यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरात मुस्तकीम। हाय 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 हाय, अल्लाह अकबर। यार लुत्फ कितना होगा, ओए मजा कितना होगा कि जिस वक्त आमिना का लाल सूरह यासीन की तिलावत फरमाएगा। अच्छा जब मेरे हुजूर तिलावत फरमाएंगे ना, जन्नत के मर्द वजद में आ जाएंगे, जन्नत की औरतें वजद में आ जाएंगी। गज की आंखों सुभान अल्लाह, जन्नत की हूरें वजद में आ जाएंगी, जन्नत का हर हर फरिश्ता वजद में आ जाएगा, जन्नत के दरख्त वाजदे में आ जाएंगे, जन्नत के पत्ते वाजदे में आ जाएंगे, जन्नत के महलात वाजदे में आ जाएंगे, वहां के पर्दे वाजदे में आ जाएंगे, जन्नत की नहरें वाजदे में आ जाएंगी। अरे जन्नत में हर शय मेरे हुजूर की तिलावत सुन के वाजदे में आ जाएगी। ओए इतना वाजद आएगा, जब आवाज थमेगी, वाजद थमेगा, अल्लाह फरमाएगा मेरे बंदो। अच्छा मेरे हुजूर की जो आवाज है ना, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज से 70 या 70,000 गुना ज्यादा सोनी आवाज होगी। अल्लाह अकबर। अच्छा अब मेरे हुजूर जब तिलावत फरमा चुके लो वजद में होंगे, जब थमेगा अल्लाह फरमाएगा मेरे बंदो मुझे ये बताओ कि तुमने इतनी प्यारी आवाज पहले कभी सुनी है? और सोने रब्बा तेरी शान तो कुर्बान। ऐ मेरे बंदों, वो बंदों के जिन्होंने मेरे लिए हराम नहीं सुना, हराम से बचते रहे, बताओ कि क्या तुमने कभी इतनी प्यारी आवाज सुनी है? और मुबारक है उनको के जो गाने नहीं सुनते, और मुबारक है उनको जो अल्लाह के लिए हराम नहीं सुनते, कल जन्नत में अल्लाह उन्हें महबूब की जबान से सूरह यासीन सुनवाएगा। अगर जन्नत के मजे लूटना चाहते हो अभी तौबा कर लो, अभी बच जाओ, अभी अपने कानों को बचा लो, कल खुदा की इज्जत की कसम है यहां तो कितने मजे से सुन रहे हो, कल सामने देखकर सूरह यासीन सुनोगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाएगा इतनी प्यारी आवाज सुनी है पहले कभी? मालिक तेरी इज्जत की कसम है इतनी प्यारी आवाज नहीं सुनी। अल्लाह फरमाएगा मेरे बंदो मेरे पास इससे भी ज्यादा सोनी आवाज है। अरे नहीं समझे आप लोग, मेरे हुजूर से बढ़कर, मेरे हुजूर की आवाज से बढ़कर हूरे ईन की आवाज का मुकाबला नहीं, हूरे ईन से बढ़कर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज है, दाऊद अलैहिस्सलाम से बढ़कर मेरे हुजूर की आवाज है। अल्लाह फरमा रहा मेरे बंदो मेरे पास इससे भी ज्यादा सोनी आवाज है। मालिक किसकी आवाज है? अल्लाह फरमाएगा ठहर जाओ, अब मैं खुद तुम्हें सूरह अनआम सुनाता हूं। गज के लाओ, गज के लाओ। अल्लाह
अल्लाह अकबर। फिर अल्लाह जन्नतियों को सूरह अनआम सुनाएगा। मैंने पढ़ा जन्नत के मर्द, जन्नत की औरतें, फरिश्ते, हूरे, पत्ते, दरी, जन्नत की नहरें, जन्नत की हर शय तो कुजा, जन्नत खुद वजद में आ जाएगी। वहां पर वजद आएंगे। हाय हाय, ये उन लोगों के लिए जन्नत सजाई गई कि जो अल्लाह की तरफ पलट कर आते हैं, जो रब की तरफ रुजू करते हैं, जो मालिक के हो जाते हैं। जब मालिक का होता है ना बंदा, मालिक का हो जाता है, सारी खुदाई फिर उसकी हो जाती है। और पलटो, खुदा के लिए पलट के आ जाओ। हमने फकत मस्जिदों में, रमजान में ही मस्जिदें भरनी नहीं है, हमने रमजान के अलावा भी अपनी मस्जिदों को भरना है। आज हमारा हाल यह हो चुका है कि हम मस्जिदों से दूर हो चुके हैं। रमजान में आए, तिलावतें भी हो रही हैं, नमाजें भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन नहीं होता तो रमजान के अलावा हम कहां नजर आते। तकाजा यह है हमने जन्नत में जाना है, दावा यह है जन्नत में जाना है, मंशा यह है जन्नत में जाना है। आमाल कौन से हैं, अमल कौन सा है? सुबह उठे तो गुनाह, दिन पूरा गुनाह, रात सोते गुनाह, हाथ उठता है बढ़ता है तो गुनाह की तरफ, कदम चलता है गुनाह की तरफ, आंख देखती है गुनाह, कान सुनता है गुनाह, जबान चलती है गुनाह, दिमाग सोचता है गुनाह, दिल धड़कता है गुनाह के लिए। हम सर तपा गुनाहों में ऐसे लिथड़े हुए हैं। आज वक्त है हमारे पास अपने आप को पाक करने का। आज तो तौबा का दरवाजा खुला है ना। और मालिक बड़ा रहीम है, मालिक बड़ा करीम है। खुदा की इज्जत की कसम, बंदा पलट कर आए ना, बड़े से बड़ा मुजरिम भी पलट कर आता है, मालिक उसको भी माफ फरमा देता है। हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े सूद का काम करने वाले थे, सूद खोर, बड़े पाए के। अच्छा, इनका कैफियत ये थी कि जब किसी से सूद लेना होता ना, आप उसे सूद लेने के लिए जाते तो उसे बात करते सूद दे, और उसके पास पैसे ना होते, सूद ना होता ना, वो थोड़ा कहता हुजूर थोड़ा सा वक्त दे दें, गुंजाइश दे, थोड़ी बात करता ना, वो जितनी देर बात करता इधर से सूद बढ़ना शुरू हो जाता। आप कहते मेरे से बात करेगा, सूद तेरा बढ़ता जाएगा। डर से कोई बात नहीं करता था इनसे, कहा सूद बढ़ता जाएगा, इतने बड़े। एक दिन बीवी से कहते हैं खाना बना, खाना बनाया, आग नहीं थी तो आग लेकर आए, कहा खाना बना, थोड़ा आराम करने के लिए बैठे, वो खाना खून में बदल गया। इतने बड़े गुनाहगार, सूद खोर, कि खाना जो है वो खून में बदल गया। बीवी कहती है अब तो हुजूर तौबा कर ले, अब तो गुनाह की कैफियत ये हो चुकी है कि गुनाहों की वजह से हमारा खाना खून में बदल गया है। आप उठते हैं, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ बढ़ते हैं, जाऊं जाकर तौबा करूं। आप रास्ते में जा रहे हैं, देखा कुछ बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, एक बच्चा आवाज देकर कहता है जल्दी से साइड पर हो जाओ, हबीब अजमी सूदखोर आ रहा है, हबीब अजमी सूदखोर आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि इसके पाँव की मट्टी उड़े, हम बच्चों पर पड़े, हम गुनाहगार ना हो जाएं। आप रो पड़े, रो कर कहते हैं मालिक इतना बड़ा मुजरिम हूं, आज बच्चों की जबान पर भी ये तराना है, हबीब अजमी सूदखोर है। आप गए हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पे, तोबा करते हैं, पलट कर आए। अब अभी अभी तोबा की, पलट कर आ रहे हैं, और दिल में है कि इन बच्चों को तो नहीं पता ना कि मैंने तोबा कर ली है, कहीं ऐसा ना हो फिर ये बच्चे दोबारा वही ताना दे दे कि हबीब अजमी सूद खोर आ रहा है। आप जब उसी रास्ते से गुजरे, बच्चे वही खेल रहे हैं, एकदम फिर आवाज आती है बच्चों साइड पर हो जाओ, हबीब अजमी तोबा करके आ रहा है। आप रो पड़े, रो कर कहते हैं रब्बा तू कितना करीम है, मैं गुनाहगार था, मेरे गुनाहों के तराने बच्चे बच्चे की जबान पर थे, आज तौबा करके अभी पलटा हूं, अभी तूने मेरी तौबा को मशहूर कर दिया है।
बच्चा कहता है साइड पर हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो हमारे पाँव की मट्टी उड़े, हबीब अजमी पर पड़े, गुनाहगार ना हो जाए, साइड पर हो जाओ। आप चले गए अपने घर में, चले गए, आपने सूद का सारा लेन देन खत्म किया। जब सुबह होती है आप बाजार में गए, और बाजार में जाकर वो कहते हैं कि बाजार में जब गए ना मजदूरी तलाश करने, किसी ने मजदूरी पर नहीं रखा, आप मस्जिद में आए, मुसल्ला बिछाया, नमाज शुरू कर दी, आप नमाज पढ़ते हैं और दुआ करते हैं। अगला दिन गुजर गया, तीसरा दिन गुजर गया, शाम को जब घर लौटते हैं कोई रखता नहीं, हर रोज मामूल बन गया, आते हैं मजदूरी तलाश करते हैं कोई रखता नहीं, मस्जिद में मुसल्ला बिछाते हैं, नमाज शुरू कर देते हैं। तीसरे दिन बीवी कहती है अली जा अब तो कुछ खाने के लिए रहा नहीं है, फाकों की नौबत आ गई है, अब करें क्या, कुछ लाएं तो सही। आप फरमाते हैं कि मैं जिस मालिक की मजदूरी कर रहा हूं उस मालिक ने 10 दिन का टाइम दिया है, वो 10 दिन में मालिक मेरा खाना पानी दे देगा। बीवी को सब्र आ गया, कहा 10 दिन तक इंतज़ार कर लूँगी, कुछ कर लेंगे। आप हर रोज़ जाते हैं पूरा दिन मजदूरी तलाश करते हैं कोई रखता नहीं है, आप मस्जिद में आते हैं मुसल्ला बिछाते हैं, आप नमाज शुरू कर देते हैं। 10वां दिन जुमा का दिन था, आपने जुमा की नमाज पढ़ी और मजदूरी तलाश की, किसी ने नहीं रखा, आप मस्जिद में मुसल्ला बिछाते हैं, सुबह से लेकर शाम तक नमाज पढ़ते हैं, दुआ करते हैं। जब शाम होती है ना सूरज ढल गया, आप जब घर जाने लगे तो आंख में आंसू आ गए, रोकर कहते हैं मालिक आज तो 10वां दिन है, मैं अपनी बीवी को क्या मुंह दिखाऊंगा, मैंने तो अपनी बीवी को कहा था 10 दिन बाद मालिक कुछ ना कुछ दे देगा, आज तो कुछ भी नहीं है। आप अपनी चादर को लेते हैं, मट्टी जमा करते हैं, रेत को जमा किया, आप बांधते हैं, गठड़ी बनाकर कंधे पर डालते हैं ताकि दूर से देखकर बीवी को इत्मीनान हो जाए कुछ लेकर आए हैं। कहा घर जाकर बीवी का जहन बना दूंगा, कुछ बता दूंगा, कुछ देर तो उसे सब्र हो जाए, तामुल हो जाए। अल्लाह अकबर, आप घर जाते हैं मगाते कदमों के साथ, जब घर पहुंचते हैं दरवाजे पे दस्तक दी, अंदर दाखिल होते हैं, अंदर से खाना पकने की खुशबू आती है। आप अपनी बीवी से पूछते हैं, मुझे बताइए खाना कहाँ से आया है, अब जरा दिल थाम कर सुनिएगा, और मैं तुम्हें किस तरह बताऊं मेरा मालिक कितना करीम है, और मैं तुम्हें किस तरह बताऊं मेरा मालिक कितना भरम रखता है, और मेरा मालिक छोड़ता नहीं है, हमने छोड़ दिया, हम सजदों से दूर हो गए, हम मालिक की याद से दूर हो गए, हम मालिक की बारगाह में झुकने से दूर हो गए। अरे वो तो बड़ा करम फरमाने वाला है, वो तो ऐबों को छुपाता है, वो तो भरम रखता है। अल्लाह अकबर, बीवी से पूछते हैं ये खाना किधर से आया, अल्लाह अकबर, बीवी कहती है मेरे सरताज क्यों मजाक करते हो, आपने तो कहा था ना कि तेरा मालिक तुझे 10 दिन बाद कुछ दे देगा, तेरे मालिक ने कुछ आटा भेजा है, कुछ दालें भेजी हैं, शहद भेजा है, दिरहम दीनार भेजे हैं, और साथ पैगाम भेजा है, कहा हबीब अजमी जब घर लौट कर आ जाए उसे कहना तू इबादत और कर, तेरी मजदूरी और बढ़ा दी जाएगी। कहा कि तू अपनी मजदूरी और कर, अपना काम और कर, तेरी मजदूरी और बढ़ा दी जाएगी, तेरी उजरत और बढ़ा दी जाएगी। आप रो पड़े, रोकर कहते हैं मालिक तू कितना करीम है, सूद खोर था तो मेरा खाना खून में बदल गया, आज तौबा की है, आज मालिक खाना नहीं था, तूने तो खाना भी अता कर दिया। जब वो बीवी ने पूछा ना कि अली जा इसमें क्या है, आप इस चादर में क्या लेकर आए हैं, तो देखो यार मेरा मालिक इतना भरम रखता है और नहीं छोड़ता, तन्हा मेरा मालिक, मेरा अल्लाह नहीं छोड़ता। और बंदिया तू तो झुक जा, तू झुक जा, रब का हो जा, अल्लाह की इज्जत की कसम है सारी खुदाई तेरे कदमों में आ जाएगी। तू झुक तो सही, तू आ तो सही, तू पलट तो सही, तू मांग तो सही अपने मालिक से, फिर देख मेरा मालिक कितना करम फरमाता। बीवी ने कहा मेरे सरताज इस चादर में क्या, गठड़ी में क्या है, कहा नहीं नहीं इसे ना खोलना, मेरे ऐब उछल जाएंगे, मेरे ऐब उछल जाएंगे, इसे हाथ नहीं लगाना, इसे नहीं खोलना। बीवी थी, फिर बीवी थी, उसने बजेद हुई, कहा नहीं मैं खोलूं तो सही ना क्या लेकर आए हैं। जब बीवी ने गिरा खोली ना
और आप बड़े कांप रहे हैं मालिक, आज तो भरम भी रखना, इतना भरम रखा मालिक फिर भरम रखना। बीवी ने जैसे ही गिरा खोली, गिठाने खोली ना तो वो रेत आटे में तब्दील हो चुकी थी। मेरा मालिक इतना करीम है, वो इतना करीम है, वो इतना भरम रखता है। जब बंदा उसका हो जाता है ना, उसका हो जाता है, फिर सारी खुदाई उसकी हो जाती है। आज हम तोबा की तरफ आए खुदा के लिए, ये क्या जिंदगी है। आया दिन अमवात का नहीं सुनते हैं, तोबा और इस्तिग़फ़ार की तरफ खुदा के लिए। मस्जिदों की तरफ आए, अपनी मस्जिदों को आबाद करें, अपने रब के घर को आबाद करें, सजदों से इसे अपनी पेशानी को रोशन करें। आज यहां पर सजदे करें, कल आपकी कब्र जो है रोशन हो जाएगी। कल कयामत का दिन होगा, अल्लाह ताला एक बंदे से फरमाएगा, मेरा रब बड़ा करीम है। अल्लाह फरमाएगा बंदे जा जहन्नम में, वो बंदा एक कदम उठाएगा पीछे मुड़ के देखेगा, अल्लाह फिर फरमाएगा जा जहन्नम में, वो एक कदम उठाएगा फिर पीछे मुड़ के देखेगा, अल्लाह फिर फरमाएगा जा भाई जहन्नम में जा, वो एक कदम उठाएगा फिर पीछे मुड़ के देखेगा, फिर कदम उठाएगा फिर पीछे मुड़ के देखेगा, फिर कदम उठाएगा फिर पीछे मुड़ के देखेगा। चंद मरतबा ऐसा करेगा, मालिक कहेगा ठहर जा, पलट करा, जी मालिक। अल्लाह फरमाएगा कि तू जहन्नम में क्यों नहीं जाता और तू बार बार मुड़ मुड़ के क्या देखता है। वो कहेगा मालिक मैंने सुना है तेरी रहमत तेरे गजब पर हावी है, तेरी रहमत तेरे गजब पर हावी है। मालिक मैं कदम उठाता हूँ, सोचता हूँ शायद तेरी रहमत आ जाएगी, मैं पीछे मुड़ कर देखता हूँ अभी तक रहमत नहीं आई, मैं फिर कदम बढ़ाता हूँ फिर देखता हूँ शायद अभी रहमत आ जाए, मैं फिर कदम उठाता हूँ फिर देखता हूँ अभी शायद रहमत आ जाए। अय अल्लाह मुझे अभी भी तेरी रहमत का सहारा है। अल्लाह फरमाएगा अरे बंदे तुझे अभी भी मेरी रहमत पर यकीन है। बंदा कहेगा अल्लाह तेरी इज्जत की कसम है अभी भी तेरी रहमत पर यकीन है। अल्लाह फरमाएगा इतना यकीन रखने के बाद जहन्नम की तरफ ना जा, दौड़ता हुआ जन्नत में दाखिल हो जा। इतना करीम है कि बंदे से कहेगा जा जहन्नम में, दौड़ना शुरू हो जाएगा, दौड़ना शुरू हो जाएगा। जब दौड़ेगा ना अल्लाह फरमाएगा और रुक जा ठहर जा पलट कर, जब पलटेगा अल्लाह फरमाएगा किधर जा रहा है, या अल्लाह जहन्नम में जा रहा हूं। अल्लाह फरमाएगा तुझे पता है आगे जहन्नम है, मालिक पता है जहन्नम है, तू दौड़ कर जा रहा है, लोगों को घसीट घसीट कर लेकर फरिश्ते जाएंगे और तू खुद दौड़ता हुआ जा रहा है। वो बंदा कहेगा मालिक मैंने जिंदगी में तेरी एक नहीं मानी, एक नहीं मानी। मालिक अब दिल चाह रहा है जाते जाते एक तो मान लूं, एक तो मान लूं। अल्लाह की रहमत को जोश आएगा, अल्लाह फरमाएगा मेरे बंदे नहीं, अब तू इस तरफ नहीं जा, दौड़ता हुआ जन्नत में दाखिल हो जा। कल के अहमद के दिन अल्लाह ताला एक बंदे के नामे आमाल फरिश्तों से कहेगा, बंदे से कहेगा अपने नामे आमाल बयान करो, फरिश्तों के सामने नामे आमाल बयान करेगा, छोटे छोटे गुना, सगीरा गुना, छोटे छोटे गुना, वो पढ़कर सुनाएगा, ये भी किया है, ये भी गुना किया है, ये भी गुना किया है, छोटे छोटे। बड़े गुना छुपाएगा, कबीरा गुना किए होंगे छुपाएगा, जब छुपाएगा ना अल्लाह फरमाएगा मेरे बंदो ऐ मेरे फरिश्तों ऐसा करो कि इसने जो गुनाह बयान किए ना इन गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर दो। जैसे ही वो सुनेगा ना कि गुनाहों को नेकियों में तब्दील किया जा रहा है, छलांग मारेगा, उछल जाएगा, कहा ठहरो ठहरो ठहरो, अभी तो छोटे छोटे बयान किए हैं, अभी तो छोटे छोटे गुनाह बयान किए, बड़े बड़े अभी रहते हैं, अभी तो छोटे छोटे गुनाह बयान किए हैं। और मेरा रब इतना करीम है और बख्शना चाहता है, और बंदे आ पलट कर आ जा। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान तुझे किसने गरर में डाल दिया है, धोखे में डाल दिया है, पलट देख तो सही ना तेरा रब कितना करीम है। इसलिए खुदा के लिए, ये वक्त चूंकि दामन में गुंजाइश नहीं बल्कि ऊपर बहुत सारा टाइम हो चुका है, तो मकसूद कलाम ये है, ये जन्नत की बात करना, ये तौबा और इस्तिग़फ़ार की बात करना, यकीन माने जन्नत उसी के लिए है।
उसी के लिए सजाई गई है कि जो अल्लाह वाला है, अल्लाह कहोगे जिसने नेक आमाल किए हैं, अल्लाह की मानी है, अल्लाह की मानी है। और तुम अपने घर में उस दोस्त को भी नहीं आने देते कि जिसके साथ तुम्हारी लगती नहीं है। अपना बेटा जब बात नहीं मानता, उठा के सगे बेटे को उठा के बाहर फेंक देते हो, ये नाफरमान हो गया है, उसे भी नहीं। ओ मालिक है यार, हम इतना तो जहन बना लेने, यार रब के हुजूर जाना है और इसके बावजूद भी हमारे आमाल ही कोई नहीं है। हम किस तरह उठ फरीदा सोते हो ते चाड़ू दे मसीद, तू सोते हो तेरा रब जागे तेरी डाढ़े नाल परीत। हम सोए रहते हैं, फजर हमारी जा रही होती है, हम दिन में काम काज में मशगूल होते हैं, जोर जा रही होती है, असर में गपशप में जनाब गुजार रहे होते हैं, हमारी असर जा रही होती है, मगरिब हमारी चाय के फट्टे पर गुजर जाती है, ईशा खाने में गुजर जाती है, नमाजें हमारी सारी कज़ा हो रही हैं। इसलिए आज की इस बज़म में, आज के इस इज्तिमा में, आज की इस महफिल में आज तहिया करें, अहदो पैमान करते हैं, हमने अपने मालिक से अपना रिश्ता मजबूत करना है। और इंशाअल्लाह आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी। ज़ोर से कहिए इंशाअल्लाह, और ज़ोर से कहिए इंशाअल्लाह। अल्लाह के घर में बैठे हैं, अल्लाह के घर में बैठकर रब से अहद कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। ये नमाज या क़ुरान की तिलावत हमें दुनिया और आखरत में सुरखरू करेगी। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अगर मेरी बात या लहजा किसी को तलख लगा हो, हाथ जोड़कर माफ़ी का तलबगार हूँ। व आखिर दुआहुम अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आमीन बिजाह ताहा व यासीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुस्तफा।